यार मार्केट खुल नहीं है यार। हमारा ही फ़ोन आ गया ना। खुलेगी। हाँ तो मैंने अब्बा को छोड़ दिया, मैं ले चलो यार। सदर बंद होगा बस, बाकी सब खुला होगा। 2 बजे कोई रैली वैली है इसलिए। आ गए सेठ आप लोग हिमाचल। हाँ बड़े बड़े सेठ लोग आए हुए हैं भाई आज तो। ये याद किया और आ गया, लंबी उम्र है। हाँ अभी सुबह तेरा यार ले आता काफी टुकड़ा रख के। मैं बोलने में कब देख रहा था डॉक्टर जी रखते थे। कितनी लाख कासनी खा लेना इसमें यार। लेना हो।